हेलो। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी घटना के बारे में जो आपको यह सोचने पर मजबूर कर देगा कि क्या प्रॉफिट कमाने के लिए इंसान किसी भी हद तक गिर सकता है। क्या वह अपने सारे नैतिक मूल्यों को ताक पे रख सकता है। ये घटना है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले की, जहां पे एक कप सिरप पीने से 20 बच्चों की मौत हो गई। उन बच्चों को नॉर्मल सर्दी खांसी बुखार था। उनके माता पिता उनको सरकारी अस्पताल लेके गए। सरकारी अस्पताल में जाने के बाद वहां के डॉक्टर ने दवा लिखी। दवा थी कोल्ड ड्रिफ कफ सिरप। माँ बाप घर आए, ये सोच के अपने बच्चों को दवा दी कि मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा। कुछ बच्चों को उस दवा को पीने के बाद बेचैनी होने लगी, कुछ को हिचकियां आने लगी। सुबह होते होते ज्यादातर बच्चों ने आखिरी सांसें ली। ये दवा कोल्ड ड्रिफ जो काफी बार बैन हो चुकी है, जिसके सैंपल्स एक स्टैंडर्ड को फॉलो नहीं करते हैं, जिसमें DEG डाई इथाइल ग्लाइकॉल की मात्रा 48.6% थी। मैं आपको बता दूं, DEG इज अ केमिकल that is used in textile industry, that is used in paint। जो पेंट हमारे घर पे होता है उसको घोलने के लिए डाई इथाइल ग्लाइकॉल का यूज होता है। इट इज अ सॉल्वेंट। सॉल्वेंट मतलब हम लोग को चीनी का शरबत बनाने के लिए पानी चाहिए होता है, तो पानी जिसमें जिस चीज को घोलते हैं वो सॉल्वेंट। सो DEG इज अ सॉल्वेंट एंड इट इज अ पॉइजनस केमिकल। लेकिन फार्मा इंडस्ट्री में DEG डाई इथाइल ग्लाइकॉल का यूज बेधड़ल्ले से हो रहा है। उस कफ सिरप की बोतल पे लिखा था सेफ फॉर चिल्ड्रन। आप सोचिए उन माता पिता पे क्या बीतेगी जिन्होंने अपने हाथ से अपने बच्चों को ये दवा दी, ये सोच के कि मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा। अब बात आती है गलती किसकी। लेबोरेटरी में जिसने साइन किया उसकी, क्वालिटी कंट्रोलर की, क्योंकि दवा बनने से लेके मार्केट में आने तक कम से कम 10-12 अधिकारियों के नीचे आती है, जो उस कागज पर सिग्नेचर करते हैं कि ये दवा सही है, मार्केट में जाने लायक है, बच्चों के लिए सही है। गलती किसी की भी हो, नुकसान उन माता पिता का हुआ है जिन्होंने अपने बच्चों को खोया है। सरकार कुछ मुआवजा दे देगी, 2 लाख 4 लाख 5 लाख, पर क्या कोई मुआवजा उस दर्द को कम कर सकता है? नहीं। समय है चीजों को समझने का। एटलीस्ट वी नीड टू बी ऑनेस्ट एट सम लेवल। थैंक यू।